قال الله عز وجل إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. محترم سامعین اور سامعات، ساری کائنات کا نظام عدل پر قائم ہے. یہ زمین عدل پر قائم ہے، اس کا بیلنس درست نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے اس میں پہاڑ ٹھونک کر اس کا بیلنس ٹھیک کیا، عدل پر قائم کیا. باقی سیارچے جتنے بھی ہیں سب عدل پر قائم ہیں، ان میں سے کوئی سیارہ دوسرے سے تھوڑا قریب ہو جائے یا تھوڑا دور ہو جائے تو سارا نظام شمسی تباہ ہو جائے. زمین یا برف کا گولا بن جائے یا آگ کا بگولا بن جائے، ان سیارچوں میں کوئی تھوڑا بڑا ہو جائے یا چھوٹا ہو جائے، یہ زمین رہنے کے قابل نہ رہے. ساری کائنات کو عدل کے ساتھ قائم کیا ہوا ہے. فرمایا وَأَنزَلْنَا مَعَهُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، ہم نے کتاب اور ترازو بھیجا ہے تاکہ دنیا عدل کے ساتھ قیام کرے، عدل کو قائم کرے. عدل اور انصاف اور مساوات، مساوات ہوتی ہے برابری، اور انصاف کا معنی نصف نصف کرنا. دو لوگ ایک چیز لے کر آئے، اس کو آپ نے کاٹ کر آدھا آدھا ان کو دے دیا، انصاف نصف کرنا. اور عدل اور چیز ہے، عدل کا معنی جو جس کے لائق ہے اس کو ٹھیک ٹھیک وہ دینا، جو تھوڑے کے لائق ہے اس کو تھوڑا دینا، جو زیادہ کے لائق ہے اس کو زیادہ دینا، یہ عدل ہے. اللہ تبارک و تعالی عدل کا حکم دیتا ہے. عدل کا مقابلہ ظلم ہوتا ہے. حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں الحسبہ میں، فرماتے ہیں کہ کوئی حکومت کافر کی کفر اور شرک کے ساتھ تو قائم رہ سکتی ہے، ظلم کے ساتھ نہیں رہ سکتی. مومن ایمان والا ہو، شرک نہ کرے اور عدل بھی قائم نہ کرے، وہ تباہ ہو جائے. اس وقت کافر، ان کی حکومتیں اللہ کی بغاوت پر کھڑی ہیں، بدکاری، بے حیائی، فحاشی، شراب نوشی، اور لوگ ان کے گیت گاتے ہیں، لوگ ان کو اچھا کہتے ہیں، وجہ عدل ہے. چائنا کی لوگ مثالیں دیتے، لڑائی نہیں ہوتی، ڈکیٹی نہیں ہوتی، چوری نہیں ہوتی، انصاف قائم ہوتا ہے. شیطان تو ہر جگہ ہی ہے، وہ تو غلط کام کروائے گا. تو ان حکومتوں نے کچھ غلط کاموں کو جائز قرار دے دیا ہے، وہ ہو رہے ہیں ہمارے حساب سے، وہاں وہ کام غلط ہو رہے ہیں، مگر انہوں نے اس کو جائز اپنی اسمبلیوں سے پاس کروا لیا. اپنی مرضی سے بدکاری کرو تو جائز ہے. کچھ اسمبلیوں نے ہم جنس پرستی کو جائز کر دیا، شراب کو جائز کر دیا ہے، تو یہ نہیں کہ وہاں جرم نہیں ہوتے. ایک تو کچھ جرموں نے ان کو قانونی سہولت دے دی ہے، نمبر دو کچھ جرم ہوتے ہیں اور میڈیا کا گلا دبا دیا ہے، اور نمبر تین عدل قائم کرنے کی وجہ سے وہاں کسی حد تک انصاف عدالتوں میں موجود بھی ہے. آپ اللہ اللہ کرتے رہیں، تسبیح پھیرتے رہیں، چلا کاٹتے رہیں، آپ وہاں پر خانقاہی سسٹم میں مراقبہ کرتے رہیں، آپ کو مکمل اجازت ہوگی، اور وہ کہیں گے دیکھو ہم نے مسلمانوں کو کتنی اجازت دے رکھی ہے. آپ خالص توحید بیان کریں، آپ کتاب و سنت کی خالص دعوت دیں، یا کبھی جہاد کا لفظ بول بیٹھیں،
तो फिर समझ आएगी कि इनका अदल कहाँ गया। फिर आड़े टेढ़े तरीकों से उसकी ऐसी रैकी करते और उसके बाद उसका ऐसा दायरा तंग करते हैं कि वो बेचारा या जेल में चला जाता है या मुल्क छोड़ जाता है। तो बाहर सूरत अदल मतलूब है, इंसान अपने आप के साथ इंसाफ करे, अपने आप के साथ अदल करे, ये बहुत बड़ी बात है। ये आँख अल्लाह का अतिया है, इसके साथ अदल ये है कि इसको रिलैक्स भी दिया जाए। इन्नल ऐन का अले का हक्कन, आँख का तुझ पे हक है, इसको आराम मिलना चाहिए। और फिर इसके साथ अल्लाह की बगावत ना देखी जाए, इसके साथ कुरान पढ़ा जाए, ये अदल है। इंसान का अपनी जात पर बहुत बड़ा जुल्म ये है कि वो इस इंसान अपने जिस्म को ऐसे कामों में इस्तेमाल करे जिसका नतीजा या कब्र का अजाब हो, या हशर का अजाब हो, या जहन्नम का अजाब हो। वमा ज़लमनाहुम वलकिन कानू अनफुसहुम यज़लमून, हमने उन पर जुल्म नहीं किया, उन्होंने अपनी जानों पर खुद जुल्म किया। सबसे बड़ी बेइंसाफी और सबसे बड़ा जुल्म इंसान का अपनी जात के साथ ये है कि वह अपने जिस्म से ऐसे काम ले जिसका नतीजा रब का अज़ाब। दुनियावी हिसाब से इस जिस्म को ऐसे तरीके से चलाए कि दुनियावी हिसाब से बीमार हो जाए। अब कितनी आड़ी टेढ़ी चीज़ें लोग खाते हैं और पीते हैं, यह अपनी ज़ात पर जुल्म है। सिगरेट पीना हराम है और अपनी ज़ात पर जुल्म है। तंबाकू का पान अपनी ज़ात पर जुल्म है। गुटखा और पता नहीं आजकल तो समद बौंड खा जाते हैं, सूंघ लेते हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म की नस्वारें चली हुई हैं, ये सब अपनी ज़ात पर जुल्म है। पूरी दुनिया के काफिर और मुसलमान डॉक्टर कहते हैं कि ये खुदकुशी कर रहा है, आहिस्ता आहिस्ता मौत की तरफ जा रहा है, ये अपने आप के साथ इंसाफ नहीं कर रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आधा धूप और आधा छांव में मत बैठो। इब्ने माजा की हदीस, ये अपने आप पर जुल्म है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जूती पहनो दूसरी ना पहनो, इस हालत में ना चलो, या दोनों उतार दो या दोनों पहनो, ये अपनी ज़ात के साथ जुल्म है। एक पाँव के साथ ये, दूसरे के साथ ये सलूक है तेरा, ये ज़्यादती है। इस्लाम अपनी ज़ात के साथ भी अदल करने का हुक्म देता है। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु, सही बुखारी में हदीस, सारी रात इशा से लेकर फजर तक तहज्जुद पढ़ते थे और पूरा कुरान पढ़ जाते थे, और सारा दिन रोजे रखते थे, ना इसमें छुट्टी थी ना उसमें छुट्टी थी। आपने बुलाकर फरमाया, गलत है, आपकी आंख का हक है, आपके जिस्म का हक है, आपकी घरवाली का हक है, आपके पड़ोसियों का हक है, अल्लाह का भी हक है, ठीक है। अल्लाह के हक जिसने इंसान को पैदा किया है उसके हक को फौकियत इतनी ज़्यादा दी कि बाकी हुकूक सारे भस्म हो गए। अल्लाह ताला के रसूल अलैहिस्सलाम ने मना किया, फरमाया सब के हक दो। जिस्म का हक आराम भी है, इसको आराम होना चाहिए। वो शख्स बिल्कुल अनबैलेंस और इंसाफ की ज़िंदगी नहीं गुजार रहा जो सुबह एक जॉब करता है, दोपहर को दूसरी जॉब करता है, शाम को कुछ और बर्गर लगाता है, और तीन तीन चार चार काम करने के बाद डॉक्टर दो घंटे यहाँ, दो घंटे यहाँ, दो घंटे यहाँ, और वो कहता है मैं तो बहुत बड़ी खिदमत कर रहा हूँ। ये इंसाफ वाली ज़िंदगी नहीं है। बच्चों का हक है, उनको शक्ल दिखाया करो, उनकी तरबियत किया करो, बुरे पर उनको टोका करो, रोका करो। बच्चों का हक सिर्फ ये नहीं कि जब वो मांगे तो उनको पैसे दे दो, पैसा हर चीज़ नहीं होता। तो बैलेंस जिंदगी गुजारो। ये बिल्कुल अनबैलेंस जिंदगी है कि आप छोड़ें बच्चों को और कुवैत चले जाएं और अमेरिका चले जाएं और पाँच साल के बाद वापस आएं, वहाँ वो बेराह रवि का शिकार हो जाता है, पीछे वाले पीछे बेराह रवि का शिकार हो जाते हैं, बच्चे बर्बाद हो जाते हैं,
और ये है कि मकान अच्छा बन जाता है। ये जिंदगी अनबैलेंस जिंदगी है, ये इंसाफ वाली जिंदगी नहीं है। तो अपने आप के साथ इंसाफ करो। हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की भी यही हालत थी, सारी रात क़याम करते, सारा दिन रोजे रखते थे, मना फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हजरत सलमान फारसी ने भी मना किया, ये भी सही बुखारी में है। तो अनबैलेंस जिंदगी ना गुजारो, अपनी जात के साथ इंसाफ करो। ऐसी जॉब जो आपके जिस्म को अपाहज कर दे, नुकसान दे दे, आपके जिस्म को माजूर कर दे, ऐसी जॉब नहीं करनी चाहिए। मैं गया वहां मंगला डैम विजिट किया, तो वहां पे बिजली जहां बनती है, वो कहने लगे कि यहां पर इतना शोर होता है नीचे खानों में कि हम मखसूस महीनों से ज्यादा यहां किसी की ड्यूटी नहीं लगाते, वरना बहरा हो जाएगा। तो कई ऐसे काम हैं उनकी वजह से सारे जिस्म के बाल सफेद हो जाते हैं, केमिकल ऐसे वहां होते हैं। तो अपनी जात के साथ इंसाफ करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, अपनी जात के साथ इंसाफ करो, अपनी औलाद के साथ अदल करो। ए दिलू बैना औलादिकुम, अल्लाह अकबर। हजरत नमान बिन बशीर के वालिद बशीर रजी अल्लाह अन्हु आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आकर कहते हैं जी ये मेरी दूसरी बीवी का बेटा नौमान, छोटा मुझे बड़ा प्यारा लगता है, मैं इसको एक गुलाम देना चाहता हूँ, आप इस पर गवाह हो जाएं। फरमाया अकुल्ला औलाद का आते तो, बाकी औलाद को भी दिया है? कहने लगे नहीं। फरमाया आप ये पसंद नहीं करते कि सारी औलाद तेरे साथ अच्छा सलूक करे? जब आप उनसे अच्छा सलूक की उम्मीद रखते हैं तो आप उनके साथ बुरा सलूक क्यों कर रहे हैं? इसलिए मैं जुल्म पर गवाह नहीं बनता, ये जुल्म है और इस पर मैं गवाह नहीं बनता। और फरमाया ए दिल उबैन औलादिकुम, अपनी औलाद में अदल करो। अब मैं शुरू में बता चुका कि एक होता है मसावात, सबको बराबर रखो, एक होता है अदल। मसावात का माना सबको बराबर रखो, अदल का माना सबको जो उनका हक बनता है वो दो। तो इस पर काजी शुरह रहमहुल्लाह का भी फतवा यही है, हाफिज इब्न तैमिया का भी फतवा यही है, इब्न हम्बल अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह का भी यही है, और भी लोग हैं वो कहते हैं औलाद में अदल का माना जो अल्लाह ताला ने विरासत में तरीका रखा है, बेटी को एक बेटे को दो, यही जिंदगी में भी करो, क्योंकि अल्लाह ताला आदिल है, अदल करता है, उसने जो अदल किया वही अदल मुराद है। मुसावात मुराद नहीं, अदल मुराद है, और अदल वही है जो अल्लाह ताला ने किया है। जबकि बाकी उलमा कहते हैं कि नहीं, हदीये की शक्ल है तो बराबर रखना चाहिए, विरासत की शक्ल है तो फिर वो जिस तरह अल्लाह ने तकसीम किया वैसे करना चाहिए, ये इख्तलाफ है उलमा में। तो बार सूरत हमारे यहाँ ये चलता है कि बेटी उसको विरासत से महरूम कर दिया जाता है, विरासत बेटों के नाम लगा दी जाती है, बसावकात जिंदगी में, बसावकात मरने के बाद ऐसा होता है। फिर मुझसे पूछते हैं जी वो बहनें लेना नहीं चाहती, मैं कहता हूँ उनके नाम लगवाओ, उसके बाद कहो आप दो, फिर मैं देखता हूँ कौन देता है। लेना नहीं चाहती, जो रिश्ता तेरा अब्बे के साथ है वही उनका है, जिस वजह से तुझे मिला है उसी वजह से उनको मिला है, ये क्या बात हुई वो लेना नहीं चाहती? पैसा किसको बुरा लगता है? एक मुआशरती दबाव होता है, लोग कहते हैं लो ये क्या बात हुई, अब तुम भाइयों से लोगी, बहुत बुरी हो जाएगी, किस मुंह से इनके घर आया करोगी, तेरे शोहर ने कोई तेरे साथ नाइंसाफी की तो किसको आकर बताओगी, इसलिए अपना हिस्सा छोड़ दो। गलत तरीका है, जो अल्लाह ने दिया वो देना चाहिए। इन अल्लाह कद आता कुल ज़ी हक़्क़िन हक़्का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ने हर हक वाले को हक दे दिया है। जो अल्लाह ने दिया है वो किस मुंह से तुम लेते हो? जो अल्लाह ने दिया है तुम लेते हो, अल्लाह दे रहा है तुम ले रहे हो,
समझदारी का सबूत दो। और यह भी अदल नहीं कि सारे पैसे कर्ज उठा करके बच्ची की शादी पे लगा दिए और बाद में मालूम हुआ अब्बा फौत हो गया और बच्चे उसके कर्ज उतार रहे हैं बहन की शादी का, कोई विरासत नहीं, यह भी अदल नहीं है। यह भी अदल नहीं कि बड़ा बेटा उसको स्कूल से हटा करके अपनी दुकान पर खड़ा किया और उसको कुछ नहीं दिया और दोनों ने मिलकर मेहनत करके छोटे बच्चों को पढ़ाया, वो बड़े बड़े ऑफिसर बनकर अच्छी तनख्वाह ले रहे हैं और ये बेचारा मजदूर का मजदूर है और कहते हैं जी दुकान सब की है, तेरा अकेले का हिस्सा इसमें नहीं है। बाकायदा उसको बताना चाहिए कि तेरी मेहनत की वजह से दुकान का दसवां हिस्सा पांचवां हिस्सा तेरा बनता है, हिसाब लगाकर वो पहले दिया जाए उसके बाद बाकी दुकान को विरासत के तौर पर तकसीम किया जाए। बस औकात लोग दूसरों की चोरी करके क़यामत वाले दिन जवाबदेह होंगे और बस औकात लोग अपनी विरासत ही चोरी करके क़यामत वाले दिन जवाबदेह होंगे, इसलिए कि उन्होंने बच्चों में इंसाफ नहीं किया होगा। बच्चे क़यामत वाले दिन पकड़ेंगे उसको। तो बाहर सूरत एक बच्चे को पायलट बना दिया 60 लाख रुपया लगाकर और बाकी बच्चे जाहिल हैं, किधर का इंसाफ है ये? उसको 60 दिया तो सबको उनका हक दो ताकि अदल का तकाजा पूरा हो जाए। तो अजीज भाइयों अपनी जात के साथ भी अदल करना चाहिए, अपने अकवाल में भी अदल करना चाहिए, अपने आमाल में भी अदल करना चाहिए, अपने जिस्म के साथ भी अदल करना चाहिए। आमाल में अदल, जो सारी सारी रात जाग कर इबादत करते थे मना किया, अकवाल में वाइजा कुल तुम फादिलू वलो का नजा कुर्बा, बात करो तो अदल की करो अगरचे किसी रिश्तेदार के खिलाफ क्यों ना हो। सही बुखारी की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिश्तेदार फातिमा नाम की औरत ने चोरी कर ली, केस आ गया और उसके साथ ही कबीले वाले जमा होकर आ गए, कहने लगे जी बहुत गलत हो जाएगा, हाशमी कुरैशी सैयद जादी उसका हाथ कट गया तो सारे कबीले की नाक कट जाएगी, कोई शक्ल बने कि ये हाथ बच जाए, कौन बात करेगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सोच सोच कर नाम निकला हजरत उसामा बिन जैद रज़ी अल्लाह अन्हु का। उसामा बिन जैद गुलाम का बेटा था लेकिन इसके वालिद जैद को आपने बेटा बनाया हुआ था और इस बच्चे को अपने नवासों जैसा प्यार देते थे, अगर एक कंधे पर हसन हुसैन में से कोई तो दूसरे पर, एक रान पर उनमें से कोई तो दूसरे पर उसामा बिन जैद होता था रज़ी अल्लाह अन्हु। हजरत जैद रज़ी अल्लाह अन्हु की शक्ल नहायत खूबसूरत थी और हजरत उसामा की काला रंग था इनका, लेकिन आपको इससे बड़ा प्यार था। लोग कहते थे उसामा हिब्ब रसूलिल्लाह, उसामा नबी का महबूब बच्चा है। अल्लाह अकबर, कबीले वाले इकट्ठे होकर आ गए, उसामा एक सिफारिश करनी है, हजरत उसामा ने जाकर सिफारिश कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुतगय्यर हो गया, लाल पीला हो गया, फरमाया उसामा अतशफा फी हद मिन हुदूदिल्लाह, अल्लाह की हदों में सिफारिश करते हो, अल्लाह जिसका हाथ काट रहा है तुम कहते हो ना काटो। साबका कौमें इस वजह से बर्बाद हुई थी कि जब उनमें कोई आला खानदान का चोरी करता तो बच जाता था, जब कोई छोटे खानदान का गुनाह करता तो सजा पाता था, इस वजह से वो कौमों की कौमें रब ने तबाह बर्बाद कर दी, इंसाफ कायम नहीं होता था, अल्लाह ने तबाह कर दी। वल्लाही लौ अन्न फातिमा बिन्त मुहम्मद सरकत, अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी चोरी कर ली होती, लकता तो यदहा, मैं उसका भी हाथ काट दिया होता। अपनी बात में इंसाफ, अपने कौल में, अपने अमल में इंसाफ, ये ज़रूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सिलसिले में किसी रिश्तेदारी की परवाह नहीं फरमाते, इस सिलसिले में किसी कराबतदारी का ख्याल नहीं करते।
کتنی بار ایسا ہوا کافروں کے حق میں فیصلے ہوئے, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں کافروں کے حق میں فیصلے ہوئے. اللہ اکبر, ایک یہودی اور مسلمان کا جھگڑا آ گیا, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا, حق بھی اس کا بنتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو معاہدہ کر کے ملک میں رہ رہے ہیں, جیسے ایمبیسیز کا عملہ ہوتا ہے, کافر ہیں مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کر کے ویزا لے کر آئے ہیں یا اپنا ورک پرمٹ لے کر آئے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں, فرمایا وہ مزدور تو نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے, کافر ہے, اگر تو نے اس پر ظلم کیا, اس کا حق نہ دیا یا جتنی طے کی تھی اس سے زیادہ مزدوری لی اس سے, میں محمد قیامت والے دن اس کا وکیل ہوں گا اور تو مجرم ہوگا میرے سامنے, صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمان جب غالب آتا ہے تو اس کے ماتحت تو کافر بھی سکون کے ساتھ رہتے ہیں, کافروں کو بھی امن ملتا ہے. الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے ایمان کے ساتھ ظلم کو نہیں کیا, شرک نہیں کیا, ان کے لیے امن ہوگا. تو دنیا میں جو ایمان والے شرک نہ کرنے والے جب غالب آتے ہیں تو وہ ایمان کی وجہ سے امن قائم کرتے ہیں, اسلام کی وجہ سے سلامتی قائم ہوتی ہے, اور جب شرک والے غالب آتے ہیں ان الشرک لظلم عظیم, وہ بہت بڑا ظلم ہے جب وہ اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ عدل نہیں کرتے, انصاف نہیں کرتے, تو وہ پیدا ہونے والی مخلوق میں کیا عدل قائم کریں گے. یہ خام خواہ کی باتیں ہیں. لوگ قصیدے پڑھتے ہیں امریکہ کے اور برطانیہ کے, وہاں یہ خوبی وہاں وہ خوبی, کچھ خوبیاں ہیں بھی اس میں کوئی شک نہیں, لیکن سب سے بڑی خیانت یہ کہ رب ذوالجلال کو تین مانتے, جو اللہ کے ساتھ عدل نہیں کرتے وہ مخلوق کے ساتھ عدل کیا کریں گے, اور جو عدل کرتے ہیں, انصاف کرتے ہیں, شرک سے بچتے ہیں, امن ان کے لیے ہوتا ہے, ان کے لیے امن نہیں ہوتا جو شرک کرنے والے ہیں, دنیا میں نہ آخرت میں. تو میرے عزیز بھائیوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قریب قرابت کا خیال نہیں کرتے عدل کرتے وقت. بدر کے قیدی چھوڑنے کا وقت آیا, طے پا گیا کہ پیسے لے کر ان کو چھوڑا جائے. حضرت عباس بن عبد المطلب سگا چچا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رضی اللہ عنہ, وہ بھی بدر کے قیدیوں میں پکڑے گئے ہیں. کہنے لگے جی اندر سے تو میں مسلمان تھا مگر اوپر اوپر سے ان کے ساتھ تھا, اس لیے مجھ سے پیسے نہ لیے جائیں اور مجھے ویسے چھوڑ دیا جائے. بات ان کی درست تھی, ایسا ہی تھا, لیکن اسلام دل کی باتوں پر فیصلے نہیں کرتا, اسلام جو نظر آتا ہے اس پر فیصلے کرتا ہے. اس لیے فرمایا ایک پیسہ نہیں چھوڑنا حضرت عباس کا, پورے پورے پیسے لینے, ان سے انصاف قائم کیا. اللہ اکبر, آپ مسجد میں ہیں, صفیں درست کروا رہے ہیں, یا کوئی اور موقع ہے, پوچھا کہ کسی نے میرے سے کچھ زیادتی ہوئی ہو, بدلہ لینا ہو تو لے لو. تو ایک شخص کہنے لگا جی میں نے لینا ہے, آپ ایک دن صفیں ٹھیک کروا رہے تھے اور آپ کی چھڑی میرے پیٹ پہ لگ گئی تھی, تو ہمیں تم بھی مار لو. کہتا جی اس وقت میرا پیٹ جا اس پہ کپڑا نہیں تھا, تو آپ نے کپڑا ہٹا دیا, پیٹ کے ساتھ لپٹ گیا. کہنے لگا میں نے بدلہ نہیں لینا, میں نے آپ کے ساتھ لپٹنا تھا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو پیش کر دیا, فرمایا میری قوم یا فاطمہ, اے ملی فاطمہ بیٹی, کام کر لو, نیکی کر لو, فإنی لا اغنی عنکی من اللہ شیئا, دنیا میں سلینی معاشیتی من مالی, دنیا میں جو مانگنا ہے مجھ سے مانگ لو, لیکن عملوں سے چھوٹو گی, قیامت والے دن سفارش نہیں چلے گی. ایک روٹین کی سفارش ساری امت کی تو ہے, کوئی شک نہیں اس میں, لیکن تم یہ کہو کہ میرا باپ نبی اور نبیوں کا امام ہے, اس لیے مجھے نیکی کی ضرورت نہیں, میں گناہ سے نہ بھی بچوں تو پرواہ نہیں, ایسی بات نہیں. اپنی پھوپھی صفیہ رضی اللہ عنہ کو کہا,
अमल कर लो, आखिरत में मैं तुम्हारे काम नहीं आऊंगा। तो ये अल्लाह तबारक व तआला भी अदल कायम करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अदल कायम करते हैं, सहाबा इकराम भी अदल कायम करते हैं, अपने साथ भी, अपनी अवाम के साथ भी। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में मिस्र में इब्ने अमर बिन वक्कास, उसकी शिकायत आ गई। एक मिस्री आकर कहने लगा, हम दोनों ने दौड़ लगाई, मैं जीत गया, ये हार गया, और इसने मेरी पिटाई कर दी कि तूने मेरी बेइज्जती करवा दी है। फौरन बुलवा लिया, मिस्र से मदीना बुलवा लिया, बुलवाकर छड़ी पकड़ा दी, कहा ये इसके सर पे मारो जितनी इसने तुझे मारी थी। सहाबा इकराम कहते हैं, हम देख रहे थे, हम चाहते थे, हाँ वाकईतन इसको लगनी चाहिए, क्यों इसने ऐसे कहा। ये कहते ना, आना इब्नुल अकरम मुकरमीन, मैं इज्जत वालों का बेटा हूं, तू मुझसे आगे कैसे बढ़ गया। हजरत उमर फरमाते हैं, ये इब्ने मुकरमीन है, इसकी पिटाई करो, मारो इसके सर पे डंडे। सहाबा इकराम फरमाते हैं, हमारा भी दिल चाहता था इसको लगनी चाहिए, लेकिन इतनी ज्यादा लगी कि अब हमारा दिल चाहे कि अब बस हो जाना चाहिए, मगर उसको लग रही थी। अल्लाह अकबर, किसी को बड़े छोटे की कोई तमीज नहीं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, एक दिन हजरत उमर बिन खत्ताब मुएशी मंडी में जाते, जाकर देखा बड़ी बड़ी मोटी मोटी ऊँटियाँ नजर आईं, कहा ये किसका माल है, ये बहुत माशाल्लाह बड़ी अच्छी है। कहा ये आपके बेटे अब्दुल्ला हैं, वो बेचने के लिए आए हुए हैं। कहने लगे, अब्दुल्ला सच सच बता कि ये तेरी ऊँटनी मोटी कैसे हो गई। वो कहने लगे, जी अबू मैं इनको खिलाता पिलाता रहा तो मोटी हो गई। वो भी सहाबी हैं, वो भी मुनसिफ हैं, वो भी आदिल हैं। कहने लगे, भाई इतनी बात ज़रूर है कि जब मैं किसी चरागाह में अपने जानवर लेकर जाता तो लोग मेरे एहतराम में अपने जानवर वहाँ से हटा लेते थे। कहा तो बात निकली ना बीच में से, तू अमीरुल मोमिनीन का बेटा होने का तूने फायदा उठाया, सारे जानवर बैतुल माल में जमा करवा दिए और उनकी जो कीमतें खरीद थी उनको वापस कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अदल करने वाले अला मनाबिर इन्नल मुक्सितीन अला मनाबिर मिन नूर, कयामत वाले दिन नूर के मिंबरों पर हों। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीन किस्म के लोगों की दुआ कबूल होती है, उनमें है इमाम आदिल, जो आदल करने वाला हुक्मरान है, अल्लाह ताला उसकी बहुत ज्यादा दुआ कबूल करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सात किस्म के लोगों को 50,000 साल रब का साया नसीब होगा और बाकी दुनिया धूप में जल भुन रही होगी, तो ये सात किस्म के लोग ये अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। सबसे पहला शख्स कौन है? इमामुन आदिलुन, अदल करने वाला हुक्मरान, अदल करने वाला इमाम। हम सब हुक्मरान हैं, हम अपने चंद आज़ा के हुक्मरान हैं कि इनको ठीक तरीके से इस्तेमाल किया जाए। कोई अपनी औलाद का हुक्मरान है, अपनी बीवियों का हुक्मरान है, कोई शख्स अपने ख़ानदान का सरबराह है, कोई किसी फैक्ट्री के मजदूरों का जिम्मेदार है, कोई MNA MPA है, कोई हुक्मरान है बड़ा है, जितनी जितनी किसी की जिम्मेदारी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो 10 बंदों का जिम्मेदार बन गया, 10 बंदों का मसूल बन गया, उसको क़यामत वाले दिन लाया जाएगा, उसके दोनों बाजुओं को गर्दन के साथ बांधा गया होगा, अगर अदल करता रहा होगा तो छूट जाएगा, वरना बांधा बंधाए जहन्नम में डाल दिया जाएगा। तो अदल करना, हर लेवल पर अदल करना ये लाजिम है। किया तो दुनिया में भी अल्लाह ताला दुआएं कबूल करता है। 50,000 साल की जिंदगी में अल्लाह अपना साया नसीब करता है, और जब जन्नत में जाता है तो अल्लाह नूर के मिंबरों पर इनको बैठाता है। और अगर जुल्म किया तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बताओ कंगला कौन है?
कहने लगे जी अल मुफलिसु मन ला दिरहम लहू वला दिनार, जिसके पास पाई पैसा ना हो वो कंगला होता है। आपने फरमाया वलाकिन अल मुफलिस मिन उम्मती मन याती यौम अल क़ियामा बिहसनातिही फयाती वक़द कज़फ हाज़ा वसफक दम हाज़ा वदरब हाज़ा वअक़ल माल हाज़ा। एक शख्स क़यामत वाले दिन आएगा, नेकियों के पहाड़ लेकर आएगा, मगर लोगों पर जुल्म करता रहा होगा। करीब है कि इसकी जन्नत का फैसला हो जाए, मगर लाइन लग गई लोगों की। क्या हुआ? ये कहता मेरा माल खा गया, कहता इसने मुझे थप्पड़ मारा था, ये कहता मुझ पर तोहमत लगाई थी, गाली दी थी। फरमाया इसको भी सबको तोल तोल कर इसकी नेकियां दे दी जाएंगी। और फ़ायदा फनियत, नेकियों का पहाड़ ख़त्म हो जाएगा, लेने वाले अभी बाकी होंगे, फिर लेने वाले के ऊपर किया हुआ जुल्म एक पलड़े में रखा जाएगा, और लेने वाले के ही गुना दूसरे पलड़े में रखकर तोल तोल कर इसके जालिम के सर पर डाले जाएंगे। देखते ही देखते नेकियों का पहाड़ गुनाहों का पहाड़ बन जाएगा, और उसका फैसला जहन्नम का हो जाएगा। तो इसलिए नमाज, रोज़ा, हज, खैरात ये बहुत ज़रूरी हैं, नेकियां कमाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इनको संभालना भी बहुत ज़रूरी है। हम गन्ने वाली ट्राली से गन्ना खींच कर कितने खुश होते, वाह कितना मज़ा आया, बड़ी मजबूती से बांधे हुए थे पर मैंने फिर भी खींच लिया। अगर तुझे हिदायत नसीब हो जाए और उसको वापस करना पड़े, कहाँ से तलाश करोगे, कैसे दोगे उसको? इसलिए जुल्म जुल्म है, अज़्ज़ुल्म ज़ुल्मातुन यौमुल क़ियामा, जुल्म क़यामत वाले दिन अंधेरों की शक्ल में होगा, कुछ नजर नहीं आएगा इसको। फरमाया इन्नी हर्रमतु ज़ुल्मा अला नफ्सी वजअलतुहु बैनकुम हर्रमन फला तज़ालमू, मैंने अपने आप पर भी जुल्म को हराम किया है, तुम पर भी हराम किया है, जुल्म ना किया करो। फरमाया उस दिन से डरो जिस दिन सींग वाली बकरी ने सींग मारा दूसरी बकरी को, उसको सींग लगाए जाएंगे, वो उतने सींग इसको मारेगी तो फिर इनको मट्टी किया जाएगा। वाइज़ल वुहूश हुशरत, जब वाशियों को जमा किया जाएगा, इंसानों के फैसले तो इंसाफ के साथ अदल के साथ होंगे, जंगलों के जंगल में तो जुल्म ही जुल्म होता है, जंगल के फैसले भी होंगे। ये मालिक यौमिद्दीन है, रोज़े जज़ा का मालिक है, सब के फैसले करेगा। वल्लाहु सरीउल हिसाब, और बहुत जल्द फैसले करने वाला है, बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। तो अज़ीज़ भाइयों बहनों, हर लेवल पर अदल करो, बात करते वक्त जची तुली बात किया करो, किसी की मजम्मत में ऐसा मसाला लगाना कि वो उल्टा फिर उससे तीन गुना ज़्यादा तेरे खिलाफ़ बोल ले तो फिर उसकी बढ़ास निकले। इंसाफ की बात जो होती है उसको दुश्मन भी कबूल करता है। वैदा कुल तुम फादिल वलो का नज़ा कुरबा, बात करते वक्त भी इंसाफ का दामन ना छोड़ो, अदल करो। अल्लाह तबारक व तआला हमें अदल की तौफीक दे। इंशाअल्लाह अगले खुतबात में हम हुदूद, अल्लाह ताला की नाजिल करदा हुदूद पर बात करेंगे, चोरी की, बदकारी की, शराब की, और ये नक़्ज़े अमन की, ये जितने भी हुदूद इस्लाम में हैं, किस तरह इस्लाम ने इंसाफ किया है, अदल किया है, अदल का निज़ाम इस्लाम का क्या है, अगले खुतबात में इंशाअल्लाह ये अर्ज़ करेंगे। अपने साथ अपने भाइयों को लेकर आया करो, मोटरसाइकिल पर खाली ना आया करो, दोनों सीटें फुल करके आया करो। अल्लाह तबारक व तआला समझने और अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग।